शीर्षक है रेलवे स्टेशन। ये बाइक भी तो जा सकते हैं। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी लोगों का स्वागत है पीके ब्लॉगर शीर्षक के आज के हमारे शानदार से व्लॉग में। आज है शुक्रवार और डे नंबर 14। आज है चिल्ड्रन डे दोस्तों। सभी बच्चों को हैप्पी चिल्ड्रन डे दोस्तों, और मेरे भाइयों को भी, क्योंकि बचपना कभी नहीं जाएगा दोस्तों। हमारा तो नहीं गया अभी तक, पता नहीं कब जाएगा। और ये मैं बिस्तर है, इसको चक के अब मैं यहाँ पे रखता हूँ 1 2 3। तो दोस्तों कपड़ों को समेट दिया है, अब बैग को पैक कर दिया है और अभी मैं खुद तैयार होता हूँ। तो दोस्तों अभी तो मैं रेलवे की साइड से होता हुआ जा रहा हूँ। ये देखिए रेलगाड़ियाँ, यहाँ पे ये डॉग सेना खड़ी है और ये क्वार्टर आ गई रेलवे के, जो कि हमारी इस रेलवे लाइन के। वो रोड तो बंद हो गया, तो यहाँ पे बहुत ज्यादा भीड़ लगने लग रही है। देखिए सभी यहीं से जा रहे हैं इस रोड से होते हुए, क्योंकि एकमात्र रोड बाकी रह गई है। इस शीर्षक का रेलवे स्टेशन है दोस्तों, देख लीजिए आप। मैंने पहले भी दिखा रखा है लेकिन इतना साफ नहीं दिखा रखा। आज सूरज सामने से आ रहा है इसलिए दिख रहा होगा इतना सा। लुक एट दिस है। और वो उधर वाली तो इसकी आउटसाइड है, इधर से रेलवे की एंट्रेंस है जो मैंने अभी आपको दिखाई थी। अभी तो सीधा कॉलेज चलते हैं, क्योंकि 9:05 यहीं पे हो रखे हैं। मेरे को जाते हुए 25 मिनट और लग जाएंगे। अभी तो 9 साढ़े 9 बजे पहुंचूंगा मैं कॉलेज। तो गाइस अभी तो टाइम 9:20 का हुआ है और शायद तक प्रेस स्टार्ट नहीं हुई है अभी तक। तो बच्चे जा रहे हैं और मैं अभी कॉलेज के अंदर पहुंच गया हूँ। बहुत स्पीड में बुझा ली थी साइकिल। रेलवे से सीधा मैं डबवाली रोड हो गया, उससे डबवाली रोड से सीधा सरदार चौक की साइड हो गया, वहां से वाल्मीकि चौक पर आया और वहां से सीधा ITI के अंदर। साइकिल की स्पीड बुझा रही थी और अभी तो वहां पे भीड़ खाली हो गया, मतलब प्रेयर स्टार्ट होने वाली है। जल्दी से क्लास में बैग रखते हैं और चलते हैं प्रेयर के अंदर। तो दोस्तों अभी तो ITI की हो गई है छुट्टी और मैं अपनी बिल्डिंग से बाहर आ गया हूँ। इस बिल्डिंग में ब्लॉक 3 के अंदर हम बैठते हैं। ऊपर की साइड स्टैंडो की क्लास है और तो क्या बताऊं दोस्तों, ये इधर एक और बिल्डिंग है, वो सामने हमारी क्लास के बच्चे जा रहे हैं। आज तो हमारी लेट छुट्टी हुई है। कह तो रहे थे 1 बजे हो जाएगी, फिर कहते 2:30 बजे हो जाएगी, फिर कहते 1 बजे चलो, फिर कहते 2 बजे चलो। करते करते इन्होंने 3:40 बजा दिए क्लास वालों ने, दोस्तों ने। और अभी तो छुट्टी हो गई है, मैम ने भेजेगा। तुम तो नहीं जाते हो, तुम मैं ही भेज देती हूँ। तो अभी तो हम जा रहे हैं, पता नहीं कब पहुंचेंगे। और आज तो बाईपास वाला रोड भी बंद है, तो दूसरी साइड से एयरफोर्स की साइड से चलेंगे हम घर पे दोस्तों। जल्दी से चलते हैं, क्योंकि क्या बताऊं दोस्तों, आज तो बुरे हाल हो रखे हैं। काम कुछ होता नहीं, काम तो पूरा होता नहीं मेरे को लग रहा है। 2 दिन की छुट्टी है लेकिन घर पे काम होगा नहीं, क्योंकि ब्याह शादी के अंदर जाना पड़ सकता है। तो कोशिश तो पूरी यही रहेगी कि काम हो जरूरी है। साइड का गेट खुला ही है, चलो मैं कॉपी ले आता हूँ बाहर से जल्दी से एक जाके। तो जब हम शहर की साइड से आते हैं तो ये है हमारी ITI गेट, जो कि इधर से जब हम आते हैं तो इस गेट से एंट्री होती है हमारी। तो गाइस आज तो पूरी ITI की छुट्टी हो रखी है, आज तो सुनसान हो रखा है। मास्टर जी भी गए, एक पता नहीं कौन सी ट्रेड दिखे थे, और सामने से भी एक पता नहीं कौन भाई आ रहा है या मास्टर जी आ रहे हैं। अभी तो मैं भी साइकिल लेके चलता हूँ, क्योंकि अगर मैं साइकिल पे यहाँ से चलूंगा तो बहुत लेट पहुंचूंगा। और आज सुबह भी रेलवे के अंदर से आया था तो बहुत टाइम लग गया था मेरे को। 45 मिनट के अंदर कॉलेज में पहुंचा हूँ आज तो मैं। तो अभी तो चलते हैं हम भी। और ये कुछ हमारे यहाँ का गार्डन है, जो कि सफाई होने वाली है। इसकी छुट्टी हो गई, यहाँ पे कोई भी व्हीकल नहीं खड़ा, साइकिल है बस 2 ही खड़ी है। ये मास्टर जी और उनके बाइक है, और कुछ जो दूसरी ट्रेड है उनकी साइकिल है, जिनकी भी लेट छुट्टी होती है। और मेन तो बच्चे आज चले गए, आज वैसे शुक्रवार है तो आए कम थे पहली बात। तो दोस्तों पीछे की साइड से तो ये रोड बंद है, लेकिन आज इधर से स्टार्ट कर दिया। बाइक बुक तो जा सकते हैं। और यहाँ पे खड्डा देखिए कितने जोर से कर, यहाँ से कुछ रास्ता है और यहाँ से ही अंकल ऑटो ले आया। मैं यहाँ पे रुका हुआ हूँ क्योंकि आगे जाने का रास्ता नहीं है। अभी तो देखते हैं कब तक ये रोड बनेगा। तो अभी तो मैं यहाँ पे गोलगप्पे खाने के लिए रुका था और भाई पता नहीं कहाँ पे गए हुए है, ना दिख रहा है ना कोई और, पता नहीं कहाँ से आएगा। उसको फोन मिलाता हूँ कहाँ पे है वो ही खिलाएगा गोलगप्पे। दोस्तों अभी तो मैं चल गया हूँ स्कूटी लेके घर से। कहाँ पर सोच रहे होगे आप, मैं आगे जा रहा हूँ दोस्तों अब राशन लेने के लिए। आज है 14 तारीख, चिल्ड्रन डे है, लेकिन मैं तो राशन लेके आऊंगा क्योंकि कोई सरकारी छुट्टी नहीं है आज वैसे तो राशन लेके आते हैं। क्योंकि पिछली बार भी मेरे को कहाँ पे जाना पड़ गया था, वो वहाँ पे दूर, वो कौन से बाबा है हमारे, उनको कहते हैं ना, अरे यार नाम भूल गया, हम रहीम बाबा का, वो वहाँ पे
जो कहते हैं ना आश्रम है वहाँ पे। तो दोस्तों अभी तो 7:11 हो गई और मैं गया था जब हो रही थी 4:45। अभी तो मेरे से ठीक से बोलना भी नहीं जा रहा क्योंकि ठंड बहुत ज्यादा हो रखी है, जैसे कि आप देख सकते हो। और ये राशन है जो मैं लेके आया हूँ। और फिर आगे मेडिकल पे से मम्मी जी के लिए दवाई भी लेके आया था क्योंकि मम्मी जी की जाड़ में बहुत ज्यादा दर्द हो रखा था, तो मेरे को लानी पड़ेगी। और अभी तो मैं घर पे जाता हूँ। वो घर की लाइटें जग रही है, आपको इधर ही ट्रैक्टर की लाइट जग रही है, उधर वो हमारे घर की लाइट जग रही है। तो अभी तो घर पे चलते हैं, घर पे जाके नहाना भी पड़ेगा मेरे को क्योंकि मैं आज सुबह भी नहीं नहा के गया था बिकॉज वो बहुत ज्यादा ठंड है। अगर मैं नहा लेता हूँ तो मेरे घर के वालों की तरफ से चित्र परेड होती है। दोस्तों यकीन करना बहुत मुश्किल है, लेकिन घर वाले सुनाते तो बहुत ज्यादा है अगर मैं नहा लेता हूँ तो अभी तो घर पे जाते के नहाते हैं और चलते हैं घर की साइड। ये पता नहीं किसका बाइक है, ये उनके बाइक है, बाबा जी और होगा उनके ट्रैक्टर हार का मेरे बाबा जी और के। तो चलते हैं। स्पीड ब्रेकर आ गया था एकदम 17 की स्पीड है। मेरे को ठंड लगने लग रही है जब मैं धीरे चला रहा हूँ, वरना मैं रॉकेट बना दूं इसका भी। वाह भैया। तो दोस्तों अभी तो मैं घर पे आया था, पशुओं का चारा काट दिया, नहा लिया और अब मैंने पूजा करनी रहती है, मैं पूजा करूंगा और क्या काम करूंगा और खाना खाऊंगा पूजा करने के बाद। अभी तो नहा लिया है, नीचे टी शर्ट पर स्वेटर लोअर पहन लिए और ये कनपटिया है, ये मैं आपको बांध के जाता हूँ कि मैं कैसे बांधती हूँ। ये सिर के ऊपर बांधूंगा क्योंकि ठंड हो रखी है और ये आती सर्दी है। अगर ठंड लग गई ना तो मेरा है ना तबीयत कितना भी जोर लगा लूंगा 1.5 महीने तक ठीक नहीं होगी। ये मेरे को पता है क्योंकि मैं पिछली बार 10th के पेपर थे तो जब हुआ था और बिल्कुल एट पॉइंट पे मैं सही हुआ हूँ। तो ये रिस्क नहीं लेते हैं, नहीं तो छुट्टियां हो जाएगी ऐसे की और फिर लगेगी तो क्या कुछ नहीं लगती, अटेंडेंस कम होगी फिर वो कम नहीं करवाते। ये बांध लेते हैं सिर के ऊपर, मैं आपको बांध के दिखाता हूँ कि मैं कैसे बांधता हूँ। तो दोस्तों इसको सिर के ऊपर बांधने से पहले सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले इसको ऐसे करके 2 पार्ट में डिवाइड कर लेना है। ये हो गया, बस 2 में करना, 4 नहीं करना है इसको। और शायद भूल गया मैं खुद ही, इसको ऐसे लेके आना है पीछे की साइड से, ऐसे करके ऐसे बांध के ऐसे सिर के ऐसे लगाता हूं मैं तो, और फिर इसको ऐसे घुमा कर जोर लगा कर दोस्तों इसको ऐसे वापस से घुमा कर और ऐसे कर लेना है। और जो बाकी का बचा हुआ हिस्सा उसको भी अंदर डाल देना और यहाँ से ऐसे कर लेना है। और अपन तो बन गया है दुबई का शेख। इससे सर भी कंप्लीट ढक गया और दिखने में बिल्कुल टॉप लगती है मेरे को भी। आपको कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में जरूर से बता दीजिए। और इसको मानना वैसे तो कोई इजी काम नहीं होता, आप ट्राई करके देखना आपको पता चलेगा, क्योंकि ये घूमती रहती है। पहले मेरे से बहुत मुश्किल से बनती है, अब फर्स्ट टाइम में टिप टॉप तरीके से बन जाता है। ये इसको क्या बोलते हैं हरियाणवी में, क्या कहते हैं ये आप बताइए। और वैसे तो मैं कल बता ही दूंगा। अब तो पूजा करते हैं दोस्तों। तो पूजा पाजा कर लिया और ये शुभ को नहा लिया है। ये अब हम खाना खाएंगे आज, आलू गोभी की सब्जी और ये आलू मटर की सब्जी और साथ में मिर्च वाला कैप्सूल और रोटी। खाना खा ले शुभी, तू भी खा ले। ये थोड़ा सा नाराज होकर बैठा है, मैं भी खाना खाता हूँ क्योंकि आज 8:30 हो रखे हैं। खाना खाते हैं और ITI का काम करते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा काम पेंडिंग में है। 6 एक्सरसाइज करनी बाकी है मेरी अभी तक और क्वेश्चन है कुछ 50-60 के करीब। तो अभी तो खाना खाते हैं दोस्तों। और तो दोस्तों अभी तो खाना पीना कर लिया है और ठंड हो गई है बहुत ज्यादा, मेरे को तो लग रही है। इसको ऐसे लेते तो दोस्तों इसी के साथ आज के ब्लॉग की यहीं पे एंडिंग करते हैं। मिलते हैं कल आपसे एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए आप हंसते रहिए मुस्कुराते रहिए, हमें दीजिए अलविदा। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं कल आपसे एक नए ब्लॉग में। जय हिंद जय भारत।